وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر. وقال تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. وقال تعالى: وأنذر عشيرتك الأقربين. صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ایک فرد کی حیثیت سے اللہ تبارک و تعالی نے میرے اور آپ کے ہر شخص کے ذمے دعوت کا کام لگایا ہے کہ ہم میں سے ہر شخص اللہ جل جلالہ کی توحید کا پیغام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا پیغام اور دین اور شریعت کی تعلیمات کو آگے پہنچائے۔ دعوت کے کام کی عظمت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ہر پیغمبر کو یہ فرض منصبی سپرد فرمایا تھا۔ ہر پیغمبر نے اللہ جل جلالہ کے پیغام کو اللہ کے بندوں تک پہنچایا ہے۔ البتہ گزشتہ زمانوں میں اللہ کی سنت یہ رہی ہے کہ ایک پیغمبر کے بعد دوسرے پیغمبر دنیا میں تشریف لاتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے پیغام کو آگے بڑھاتے تھے۔ اس امت میں اللہ کی سنت یہ ہے کہ چونکہ پیغمبروں کا سلسلہ ختم ہو چکا، تو دعوت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کے ہر فرد کے ذمے عائد کر رکھی ہے، اور اسی ذمہ داری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو بہترین امت قرار دیا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: کنتم خیر امۃ، کہ تم بہترین امت ہو، اخرجت للناس، جو لوگوں کی طرف نکالی گئی ہو۔ اب بہترین کیوں ہو؟ اس کی وجہ بھی آگے بیان فرمائی: تأمرون بالمعروف، کہ تم اچھائی کی ترغیب کرتے ہو، وتنہون عن المنکر، اور تم برائی سے لوگوں کو روکتے ہو۔ اچھی امت کیوں ہو؟ بہترین امت کیوں ہو؟ کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ تم لوگوں کو اچھائی کی تلقین کرتے ہو، برائی سے روکتے ہو۔ اور اچھائی کی تلقین کرنا، برائی سے روکنا، یہ انبیاء کرام کا فرض منصبی ہے۔ تو چونکہ اس امت کو اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی اور عظیم ذمہ داری عطا فرمائی، تو اس عظیم ذمہ داری کی وجہ سے اللہ نے اس امت کو بہترین امت قرار دی۔ ایک اور جگہ ارشاد ہے: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، کہ مومن مرد اور مومن مرد اور اسی طریقے سے مومنات، یہ ایک دوسرے کے اولیاء ہیں، ایک دوسرے کے خیر خواہ ہیں۔ کیوں؟ یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، کہ یہ اچھائی کی تلقین کرتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں۔ تو اچھائی کی تلقین کرنا اور برائی سے روکنا، یہ ایسا وصف ہے جو اس امت کو باہم جوڑے رکھتا ہے، اور یہ ایک ایسا وصف ہے جس نے اس امت کے سر پر ایک عظیم امت کا تاج سجا رکھا ہے۔ تو اگر یہ امت اس ذمہ داری کو چھوڑ دے، تو پھر اس شخص کو اپنے آپ کو، اس شخص کے لیے اپنے آپ کو بہترین امت کا فرد کہنا ہی نامناسب ہے۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالی نے جب نبوت کی ذمہ داری عائد کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے نبوت سپرد فرمائی، تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائی طور پر اپنے گھر والوں کے سامنے اس دعوت کو پیش فرمایا۔ یہ سمجھ لیجئے کہ جب کوئی شخص دعوت کے کام کو آگے بڑھاتا ہے، اس عظیم کام میں حصہ لیتا ہے، تو اس کے لیے بنیادی شرط یہ ہے کہ وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوتی منہار اور اسلوب کا مطالعہ کرے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس اسلوب کے مطابق لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا، یا دیگر الفاظ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کا منحاج کیا تھا، طریقہ کار کیا تھا کہ جس کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کے کام کو آگے بڑھایا۔ تو میں نے عرض کیا
कि इब्तदाई तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने घर वालों के सामने दावत के पैगाम को पेश फरमाया। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा थी। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजात भाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश में थे। हजरत ज़ैद बिन हारिसा रजी अल्लाह तआला अन्हु ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करते थे, आप अलैहि सलाम के खिदमतगार थे। तो ये हजरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले खाना थे और आप अलैहि सलाम के सबसे करीबी अफराद थे। चुनांचे सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत का काम इन हजरात के सामने पेश किया और ये तीनों हजरात मुसलमान हुए। इब्तिदाई तौर पर दायरा इस्लाम में दाखिल हुए और बेरूनी तौर पर सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रफीक हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने अपनी दावत को पेश किया, अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम सुनाया। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बगैर किसी ताखीर के या बगैर किसी शक और शुबे के जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल किया और न सिर्फ कबूल किया बल्कि इस दावत को आगे बढ़ाने के लिए कमर बस्ता हुए। चुनाचे हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अब्दुर रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत साहब बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसे बड़े बड़े सहाबा किराम, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की तबलीग के नतीजे में दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 साल तक खुफिया तबलीग फरमाते रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये जो इब्तिदाई फकाए किराम थे ये भी खुफिया तौर पर एक एक फर्द से मिलकर अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम सुनाते रहे। तो 3 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुफिया तरीके से दावत के सिलसिले को आगे चलाया। इंफिरादी तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को दीन की तरफ मायल करते थे, कुफर और शिर्क से रोकते थे, बुराइयों से बचने की तलकीन फरमाते थे। 3 साल के बाद ये आयत नाज़िल हुई, या अय्युहल मुद्दस्सिर, ऐ चादर में लिपटने वाले कुम खड़े हो जाइए, फअंदिर और डराइए, लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाइए, लोगों तक दीन की तालीमात पहुंचाइए, वरब्बका फकब्बिर अपने रब की बड़ाई बयान कीजिए, वथियाबका फतहिर अपने कपड़ों को पाकीज़ा रखिए, वरुज़ फहजुर और गंदगी से किनारा कर लीजिए, वला तमनुन तस्तकथिर और किसी पर एहसान इस नियत से मत कीजिए ताकि ज्यादा वसूल हो, वलिरब्बिका फसबिर और अपने रब के लिए सब्र कीजिए। ये आयात नाज़िल हुई। इन आयात में एक तरफ जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलग ऐलान दावत देने का हुक्म हुआ कि अब वक्त आ चुका है, लिहाजा ऐलानिया तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के सामने दावत के काम को रखें, लोगों तक दीन का पैगाम पहुंचाएं, अब ऐलानिया तौर पर कुफर और शिर्क का रद्द फरमाएं। तो एक तरफ ऐलानिया तबलीग करने का हुक्म है और दूसरी तरफ दावत के बुनियादी मकासिद भी अल्लाह तबारक व तआला ने इन ही आयात में बयान फरमाए कि वरब्बका फकब्बिर, कि दावत के काम का बुनियादी जुज क्या होता है कि अल्लाह की तकबीर, अल्लाह की बड़ाई लोगों तक पहुंचानी होती है कि अल्लाह जल्ल जलालुहु की हस्ती कितनी बड़ाई और किबरियाई की मालिक है, वथियाबका फतहिर वरुज़ फहजुर अपने कपड़ों को पाक रखिए, गंदगी से किनारा कर लीजिए, यानी जाहिर तौर पर भी अपने आप को पाक रखना और बातिनी तौर पर भी अपने आप को पाक रखना, इस चीज की तलकीन लोगों को की जाती है। तो ये दावत के बुनियादी अज्जा है कि रब की बड़ाई बयान करना और लोगों को जाहिरी तौर पर भी निजात से दूर रखने की तलकीन करना और बातिनी तौर पर भी उनको पाक साफ रहने की तलकीन करना।
वला तमनुन तस्तकफिर, एहसान इस नियत से मत कीजिए कि फिर ज्यादा वसूल करें। किसी पर आपने एहसान करना हो, किसी के साथ भलाई करनी हो, तो सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए की जाती है। इस नियत से भलाई नहीं की जाती कि फिर ये मेरी तारीफ करेगा, या ये मेरे चर्चे लोगों में आम करेगा, या मैं इसे 1000 दूंगा तो ये बदले में मुझे 2000 देगा। तो इस नियत से एहसान करने की ममानियत फरमाई गई। ये आला अखलाकी अखदार पैदा करने की तरफ एक कदम है। यानी दावत के काम का ये भी हिस्सा है कि लोगों के अंदर आला अखलाकी अखदार पैदा की जाए, लोगों के अंदर ऐसी सिफात पैदा की जाए कि जो एक इंसान को इंसान होने के नाते ज़ेब देती है। अल्लाह ने इंसान की फितरत में जो सिफात रखी है, जो अच्छे अखलाक रखे हैं, और इंसान गुनाहों की वजह से अपनी फितरत को मस्त कर बैठा है, तो उसकी फितरत को साफ किया जाए और अंदर से उन औसाफ को वापस जाहिर पे लाया जाए जिनको वो दबा चुका है। तो ये भी दावत के काम का बुनियादी जुज है। और आखिर में फरमाया, अपने रब के लिए सबर कीजिए। यानी दावत का काम एक सबर आजमा काम होता है। ऐसा नहीं होता कि आपने अपने घर वालों को नमाज की तलकीन की और मुतमईन हो गए, अपने महल्ले वालों को अच्छे अखलाक अपनाने की तलकीन की और एक ही मरतबा कहने से आप मुतमईन हो गए कि मेरा फर्ज अदा हुआ। ऐसा नहीं होता, बल्कि दावत का काम एक सबर आजमा और एक तवील मरहला होता है। अपनी ही औलाद को दीन की तरफ लाने में आपको दिन क्या, हफ्ते लग सकते हैं, महीने लग सकते हैं, साल लग सकते हैं। शर्त यह है कि इंसान सबर करे, हिकमत के साथ, तदरीज के साथ अपने घर वालों को, अपने महल्ले वालों को, अपने मिलने जुलने वालों तक दीन के पैगाम को पहुंचाए, उनके अंदर अच्छे अखलाकी सिफात पैदा करने की कोशिश करे। तो ये इन आयात में जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने एयानिया तबलीग करने की तालीम फरमाई, वहां इन आयात में आपको दावत के बुनियादी मकासद मिलेंगे, अज्जा मिलेंगे, तरीक़ेकार मिलेगा। इन आयात पर गौर करके आप ये सीख सकते हैं कि दावत किन कामों की दी जाती है, दावत के बुनियादी अज्जा क्या होते हैं और तरीक़ेकार क्या होना चाहिए। इसी तरीके से ये आयत नाज़िल हुई, वअन्ज़िर आशीरतकल अक़रबीन, के अपने कबीले के, अपने रिश्तेदारों में, अपने करीबी लोगों तक पैगाम पहुंचाइए, उनको अल्लाह जल्ल जलालुहु का पैगाम पहुंचाइए। इसी तरीके से इन ही दिनों में एक और आयत नाज़िल हुई, फस्दा बिमा तुमर, कि जिस चीज का आपको हुक्म दिया गया अब उसको अलग ऐलान बयान कीजिए, वह आरिफ अनिल मुशरिकीन, और मुशरिकीन से एराज फरमाइए। यानी उस ऐलान के नतीजे में अगर मुशरिकीन की जानिब से मुखालफत होती है तो उसे एराज फरमाइए। इंसान अपने काम को आगे बढ़ाने पर तवज्जो देता है, काम के सिलसिले में जो रुकावटें खड़ी होती हैं या खड़ी करने की कोशिशें की जाती हैं, उन रुकावटों में फंस कर बैठा नहीं जाता, बल्कि उन रुकावटों को उबूर करके इंसान आगे बढ़ता है। आप रास्ते पे जा रहे हैं, कोई रुकावट आ गई तो आप वहां अपना सफर काटते नहीं हैं, बल्कि उस रुकावट को उबूर करने की कोशिश करते हैं। अगर वो नाकाबिले उबूर है तो आप इधर उधर कोई रास्ता तलाश करेंगे कि कोई रास्ता मिल जाए ताकि इस रुकावट को बाला बाला उबूर करके अपना सफर जारी रखें। तो इंसान दावत के काम में भी इसी मनहज को सामने रखे कि जो रुकावटें पेश आती हैं तो उन रुकावटों की वजह से खौफजदा होकर बैठा नहीं जाता, चाहे वो माशरत की रुकावटें हों, चाहे वो माली रुकावटें हों, चाहे वो किसी किस्म की रुकावटें हों, बल्कि उन रुकावटों को हटाकर या उनको किसी और तरीके से उबूर करके दावत के सफर को आगे जारी रखना पड़ता है। यही जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिन्हाज था। तो जब ये आयात नाजिल हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ इक़दामात उठाए। सीरत की किताबों में आपको मुख्तलिफ वाक़ियात मिलेंगे। बिलाज़री मशहूर सीरत निगार हैं, वो लिखते हैं कि जब ये आयत नाजिल हुई, वह
अपने करीबी रिश्तेदारों तक दीन का पैगाम पहुंचाइए, उनको डराइए, उन तक तबलीग का पैगाम पहुंचाइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोशनशीन हो गए। इस आयत के नाजिल होने के बाद चचियों ने ये समझा जो आपकी रिश्तेदार खवातीन थी कि शायद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत नासाज है कि आप बाहर नहीं निकलते, मेल जोल आपने तकरीबन खत्म कर दिया, तो शायद तबीयत में कुछ बोझलपन है, शायद तबीयत नासाज है, चुनाचे वो अयादत करने के लिए आई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अयादत के लिए आपकी चचियां और जो आपकी रिश्तेदार खवातीन थी वो आई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने मामला बयान फरमाया कि मेरी तबीयत नासाज नहीं है, मैं बीमार नहीं हूं, लेकिन मुझे ये हुक्म हुआ है तो मैं इस हुक्म पर अमल दरामद करने के बारे में फिक्रमंद हूं कि इस पे अमल कैसे हो, मैं खानदान वालों को जमा करना चाहता हूं। तो आपकी भूपियों ने और रिश्तेदार खवातीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशवरा दिया कि आप खानदान वालों को जमा कीजिए, उन तक अपना पैगाम पहुंचाइए, लेकिन अबू लहब को मत बुलाइए। अबू लहब के बारे में पहले ही से ये तवक्को थी कि वो इस पैगाम को रद्द करेगा और इस पैगाम के मुकाबले में आए, चुनाचे आपको मशवरा दिया कि उसको मत बुलाइए और दीगर अहले खानदान को आप जमा फरमा लीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खानदान वालों को बुलाया तो कोई 45 के करीब बनू अब्दुल मुत्तलिब के लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर आए और अबू लहब भी आ गए। अगरचे बेशक उसको बुलाया ना गया हो लेकिन दीगर खानदान वाले आ रहे थे तो भी आ गया और आते ही कहने लगा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके कि जो बात करनी है कर लीजिए लेकिन नमाज की बात न कीजिए, ये जो आपकी तालीम है इसकी बात न कीजिए क्योंकि आपके कबीले में ये सकत नहीं है कि वो सारे अरबों का सामना कर सके और हमारे लिए ये ज्यादा आसान है कि हम आप पर काबू पा लें बनिस्बत इसके कि हम पूरे अरब का और तमाम कबीलों का मुकाबला करें। तो उसकी इस सख्त बातों की वजह से ये मजलिस बर्खास्त हो गई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बात अपना पैगाम लोगों के सामने अपने खानदान वालों के सामने नहीं रखा। कुछ अरसे के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर अपने अहले खानदान को जमा किया और ये अबू लहब फिर भी था तो अब इस मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने अल्लाह की तौहीद का पैगाम रखा। अगर से अबू लहब ने इस मरतबा भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम की मुखालफत की। एक और सीरत निगार लिखते हैं कि जब ये आयत नाजिल हुई वाजिर आशीर तकल अफरफी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफा पर चढ़कर अपने जो करीबी कबाइल थे कुरैश के वो कबाइल जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खानदानी तौर पर कुर्बत रखते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें जमा फरमाया और उनके सामने अपना मुद्दा खुलकर बयान फरमाया और अपना पैगाम बयान करने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि अगर मैं तुमसे ये कहूं कि इस पहाड़ के पीछे दुश्मन की फौज आ रही है जो तुम पे हमला आवर होने को है तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगे? तो उलमा फरमाते हैं कि ये जुमला इरशाद फरमाकर दरहकीकत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने नबूवत की तमसील बयान फरमाई कि जिस तरीके से मैं पहाड़ पर खड़ा हूं तुम्हारे सामने बुलंदी पर हूं तुम नशेब में हो, मैं यहां बुलंदी पर खड़ा होकर पीछे आने वाले लश्कर को देख सकता हूं तुम नहीं देख सकते, तो इसी तरीके से अल्लाह ने मुझे नबूवत की जिम्मेदारी सपोर्ट की है और नबी होने की हैसियत से मैं आखिरत के वो मनाज़िर देख सकता हूं जो तुम नहीं देख सकते और मैं तुम्हारे लिए वो बर्बादी देख सकता हूं जो तुम नहीं देख सकते, यानी अगर तुम अपनी इस रविश पर चलते रहे तो जो तुम्हारे साथ होगा आखिरत में नबी होने की हैसियत से मैं इस मकाम पर देख सकता हूं जो तुम नहीं देख सकते।
तो जब आपने उनसे ये पूछा कि अगर मैं तुमसे ये कहूं कि पीछे से दुश्मन की फौज हमला आवर होने को है, तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगे? तो उन्होंने कहा हाँ, हम यकीन करेंगे, क्योंकि हमने आज तक आपकी जुबान से सच के अलावा कुछ सुना ही नहीं है। तो अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने अपना पैगाम बयान फरमाया और आपने मुख्तलिफ कबाइल का नाम लेकर इरशाद फरमाया कि अल्लाह की कसम, मैं अल्लाह के सामने मैं उस वक्त तक तुम्हारे लिए न कोई दुनिया का फायदा तुम्हें दे सकता हूँ, न कोई आखिरत का हिस्सा तुम्हारे लिए मुहैया कर सकता हूँ, जब तक तुम ये न कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। तो जब ये पैगाम आपने उनको सुनाया तो फिर उस वक्त भी अबू लहब ही खड़ा हुआ और उसने अपनी जुबान से सख्त जुमले निकाले जो आगे जाकर उसकी मुस्तकिल और अबदी बदबख्ती का सबब बने। तो इस तरीके से जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तदरीजी तौर पर दावत के काम को आगे बढ़ाया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलानिया तौर पर तमाम कौम को मुतवज्जे करने की कोशिशें शुरू फरमा दी। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गलियों में जाकर लोगों को समझाते, इनफिरादी तौर पर भी लोगों से मिलते और इज्तिमाई तौर पर भी उन मौके में शिरकत फरमाते जहां कौम जमा होती है, जैसे मुख्तलिफ मेले लगते थे अरबों के, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन मेलों में तशरीफ ले जाते और वहां मौजूद इज्तिमाआत से खिताब फरमाते, लोगों तक दीन की बात पहुंचाते, अल्लाह की तौहीद का पैगाम पहुंचाते और मक्का से बाहर निकलकर मुख्तलिफ बस्तियों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए दीन का काम और दीन की बात पहुंचाने के लिए। आप ताइफ भी तशरीफ ले गए, 50-55 किलोमीटर ये मक्का से दूर है और जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदल पियादा पार मक्का मुकर्रमा से ताइफ तशरीफ ले गए। आज तो जमीन हमवार होगी, सड़कें भी होंगी, तो आज इस तरक्की याफ्ता दौर में भी मक्का से ताइफ पैदल जाना एक आम आदमी के लिए शायद मुमकिन न हो। और उस जमाने का तसव्वुर कीजिए जब सकलाफ चटाने थी, ये चटियल मैदान था, नोकीले पत्थर होंगे रास्ते में, इन तमाम मुश्किलात को जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबूर किया और आपके साथ सिर्फ एक फर्द हजरत ज़ैद बिन हारिसा थे। हजरत ज़ैद बिन हारिसा को लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तवील सफर पैदल फरमाया और फिर ताइफ में जो रद्द अमल आपको मिला वो आप बखूबी जानते हैं। तो इस तरीके से तदरीजी तौर पर जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत के सिलसिले को आगे बढ़ा रहे थे, खानदान वालों से शुरू किया, अपने कबीले तक, अपनी बिरादरी तक पहुंचाया, वहां से आगे निकलकर पूरे कुरैश तक पहुंचाया और अब कुरैश से बाहर दीगर बस्तियों तक जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के पैगाम को पहुंचा रहे। और इस पैगाम को पहुंचाने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर किस्म की मुश्किलात का सामना करना पड़ा। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह में नमाज पढ़ रहे थे, जब आप सजदे में तशरीफ ले गए तो अबू जहल के कहने पर एक बदबख्त शकीउल खल्क था और ऊंट की मोजड़ी लाकर जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुष्प मुबारक पर रख दी। सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो उस वक्त कमसिन थी, उन्हें खबर हुई तो वो दौड़ती हुई तशरीफ लाई और जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुष्प मुबारक से वो ओढ़नी उठाई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर सजदे से सर मुबारक उठाया। तो अंदाजा लगाइए कि एक कमसिन बेटी पर क्या गुजरी होगी। इसी तरीके से एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी गली से गुजर रहे थे तो एक शकीकुल कल्ब ने कीचड़ उठाकर जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक पर डाला। तो इसी तरह गुबार आलूद हालत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए। आपकी साहिबजादियों में से कोई साहिबजादी थी और रोते रोते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक को धोया। वो सर भी धोती जा रही थी और साथ रोती भी जा रही थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें तसल्ली दी और फरमाया कि बेटी परेशान मत होना, अल्लाह तुम्हारे वालिद के साथ है। तो अंदाजा लगाइए कि
बेटी के दिल में क्या गुजरती है जब वो अपने वालिद को मुश्किल में देखती है, और जब बेटी अपने वालिद के मुश्किल की वजह से आप दीदा होती है तो वालिद पर क्या गुजरती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तमाम मुश्किलात को बर्दाश्त किया और दीन के पैगाम तक दीन के पैगाम को आगे फैलाया। हर किस्म की मुश्किलात जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वकूल फरमाते रहे, क्यों? ताकि मेरे और आप तक दीन का पैगाम पहुंचे। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का मनहज है कि तदरीजन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ मखसूस मकासिद सामने रखकर अपने पैगाम को आगे बढ़ाया और कुछ अज़ा को इसमें शामिल किया। जैसे मैंने शुरू में आपके सामने सूरह मुदस्सिर की आयत पढ़ी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावत के बुनियादी अनासिर थे, और इन्हीं चीजों की तलकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को करते रहे। जैसे मैंने इब्तिदा में अर्ज किया कि अल्लाह जल्ल जलालुहु ने जहां मुझे और आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया, हमें बेहतरीन उम्मत करार दिया, हमें उम्मत वसत करार दिया, दीगर उम्मतों के मुकाबले में अल्लाह ताला ने मुझे और आपको फजीलत दी है, तो उसकी बुनियादी वजह ही ये है कि अल्लाह ने हमें जिम्मेदारी बड़ी दी है। और वो जिम्मेदारी क्या है कि दीन के काम को आगे पहुंचाना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के पैगाम को आगे पहुंचाना, सुन्नत को आगे बढ़ाना, कुरान करीम को समझना और फिर उसके पैगाम को आगे बढ़ाना, ये इतना अजीम काम है कि इसकी आजमत के पेश नजर अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे और आपको बेहतरीन उम्मत करार दी। अब सूरत हाल ये है कि हम बेहतरीन उम्मत होने पर तो फख्र करते हैं, और ये है भी फख्र की बात, एजाज की बात है, लेकिन जहां ये एजाज की बात है वहां ही अपने साथ जिम्मेदारी भी बड़ी लाई है। आप इस दुनिया में देखते हैं कि जिस शख्स की जिम्मेदारी जितनी बड़ी है, जिस शख्स का ओहदा जितना बड़ा है, उसकी जिम्मेदारी भी उतनी बड़ी। एक इदारे का मुंतजिम है तो उसके कंधे पर पूरे इदारे का बोझ होता है। एक मामूली मुलाजिम है, उससे सिर्फ अपने काम की पूछ होगी कि तुमने अपना काम किया या नहीं किया, लेकिन जो मुंतजिम है उससे पूरे इदारे के बारे में और हर हर वर्कर के बारे में पूछा जाता है। तो इसी तरीके से जब मेरे और आपका ओहदा बड़ा है, मनसब बड़ा है, तो ये बड़ा ओहदा और ये बड़ा मनसब अपने दामन में बड़ी जिम्मेदारी भी लेकर आया है, तो जहां हमें अपने मनसब पर नाज है वहां हमें अपनी जिम्मेदारी पर भी सोचना चाहिए कि मनसब तो बड़ा है लेकिन उसकी जिम्मेदारी भी अदा की या नहीं की। और ये भी आपको मालूम है कि मनसब जितना बड़ा होता है उसकी सजा भी उतनी बड़ी होती है। जब जिम्मेदारी बड़ी है तो जिम्मेदारी अदा न करने की वजह से जुर्म भी उतना बड़ा है और बड़े जुर्म की सजा भी बड़ी होती है। तो इसी तरीके से अगर मैं और आप इस बेहतरीन उम्मत के फर्द होते हुए अपनी जिम्मेदारी पर तवज्जो नहीं देंगे, अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं करेंगे, दीन के काम को आगे नहीं बढ़ाएंगे, तो मेरे भाई फिर अल्लाह की जानिब से एहतिसाब भी उतना ही कड़ा होगा। और ये मैं बार-बार अर्ज कर चुका हूं कि दीन का काम आगे बढ़ाने के लिए आपको दीन समझना होगा। कुरान करीम का पैगाम हम कब आगे बढ़ाएंगे? जब हमें पता तो हो कि कुरान का पैगाम क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम हम कब आगे बढ़ाएंगे? जब हमें पता तो हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत क्या है, हदीस क्या होती है, सुन्नत क्या है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी किस तरीक़ेकार के मुताबिक गुजारी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावत के इन पहलुओं को पढ़ने के बाद हमें जो पहला सबक मिलता है वो ये है कि दीन का ये पैगाम हम सबको आगे बढ़ाना है, और यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे और आपके लिए वसीयत छोड़ गए हैं कि तुम में से हर मौजूद शख्स गायब शख्स तक पहुंचाए। और आप अलैहिस्सलाम के इस तर्ज अमल को देखने से, इसका मुताला करने से दूसरा सबक हमें ये मिलता है कि दुनिया में रहते हुए हमारा जो उसको हम भरपूर तवानाइयां बरोए कार लाकर सरंजाम। पैगंबर का फर्ज मनसबी दावत के काम को आगे बढ़ाना है, और वो उन्होंने हर मुमकिन तरीके का, हर मुमकिन जरिए को बरोए कार लाकर आगे बढ़ाया। आप हैं, मैं हूं, हम में से हर शख्स है,
तो एक तरफ दावत की जिम्मेदारी हमारी है मुश्तरक तौर पर हर फर्द की, और दूसरी तरफ हम में से हर फर्द की कुछ मखसूस जिम्मेदारी भी होगी। वालिद होने की हैसियत से उसकी एक जिम्मेदारी है, बेटे होने की हैसियत से उसकी एक और जिम्मेदारी है, भाई होने की हैसियत से उसकी और जिम्मेदारी है, मुलाजिम होने की हैसियत से उसकी और जिम्मेदारी है। तो ये जिम्मेदारियां मैं और आप पूरा करते हैं या नहीं? हदीस में आता है कि जो शख्स अल्लाह के माल को जाया करता है तो उसके लिए आग है। अब मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि अल्लाह के माल से क्या मुराद है, चुनांचे मुहद्दिसीन उसकी वजाहत करते हैं कि गनीमत का माल है, ज़कात का माल है, या मुश्तरक फंड्स अगर किसी के पास है और वो उनको ज़ाती मफाद के लिए खर्च करता है तो ये अल्लाह के माल में खियानत है। और उलमा इसके जिम्मत में ये भी कहते हैं कि जिस शख्स का जो फर्ज मनसबी है, जिसकी जो जिम्मेदारी है, जो किसी इदारे में काम करता है, जो दुकानदार है, जो उसका फर्ज, जो उसके फराइज मनसबी हैं, अगर वो उसमें कोताही करता है तो वो अल्लाह जल्ल जलालहू के माल में खयानत कर रहा है, और उसके लिए फिर आपके भाई इस हदीस में सुनाई गई। तो खुलासा ये निकला कि हम में से हर शख्स की मुख्तलिफ जिम्मेदारियां हैं, तमाम जिम्मेदारियों से बढ़कर वो जिम्मेदारी है जो अल्लाह ने हम में से हर एक पर आयत की है, और वो दीन का काम आगे पहुंचाना है, और दीगर जो हमारी माशरती जिम्मेदारियां हैं, तो इन तमाम जिम्मेदारियों को अगर कोई शख्स पूरा करता है तो वो एक कामिल मुसलमान कहलाने का हकदार है। और अगर कहीं जिम्मेदारियों में कोताही पाई जा रही है तो एक मुसलमान की बुनियादी जिम्मेदारी है कि वो अपनी उस कोताही को दूर करे, ताकि वो क़यामत वाले दिन अल्लाह के ग़ज़ब से बच सके। अल्लाह तआला